बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद सलाम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है सब दोस्त खैरियत से होंगे। तो अगर अभी तक आपने हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी दबा लें ताकि कोई भी नई आने वाली वीडियो आप तक पहुँच सके। तो ये देखें जी, ये मेरे केजीज़ आ गए थे तो इनकी मैं अनबॉक्सिंग करने लगा था। तो मैंने सोचा एक वीडियो बनाता हूँ और आप दोस्तों को भी शेयर करूँगा कि अगर कोई भी भाई इस तरह के जो केजीज़ हैं वो बनवाते हैं, जैसे कि ये अब फोल्डिंग केजीज़ हैं, तो इसको फिर जोड़ना कैसे है, इसको फिक्स कैसे करना है। तो वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा, इंशाल्लाह आपको दिखाते हैं। तो चलें जी, करते हैं केजीज़ की अनबॉक्सिंग के लिए मैं सीज़र अंदर से ले आया था, जो कि मैं आहिस्ता आहिस्ता पैकिंग खोलने लग गया। इन्होंने जो पैकिंग की हुई थी माशाल्लाह बहुत अच्छी की हुई थी। हर साइड से इन्होंने जो पीसीज है वो बांधे हुए थे रस्सी से, ताकि रास्ते में कोई भी मसला ना हो जाए। केजेस खोलते खोलते मैंने मोहम्मद भाई को कॉल की कि वो केज फिट करने में मेरी हेल्प करें आके। इतनी देर में मैं सारे पीसी सेपरेट करने लग गया। जो इन्होंने केजेस की क्वालिटी बना के भेजी थी वो माशाल्लाह बहुत अच्छी थी, मुझे बहुत पसंद आए थे केजेस के अलावा जो इन्होंने ट्रेज भेजी थी उनकी क्वालिटी भी बहुत अच्छी थी। इन ट्रेज को आप इजीली 3 से 4 साल यूज़ कर सकते हैं, इनको कोई भी मसला नहीं आएगा। इतने में मैंने दूसरी पैकिंग भी ओपन कर ली और सारे पीसीस को मैंने सेपरेट कर लिया जी। तो काफ़ी मेहनत के बाद हमारा एक केज जो है वो कंप्लीट हो गया तकरीबन। मुझे 2 घंटे लगे हैं इस केज को जो है ना वो फिट करते हुए। तो माशाल्लाह ये देखें जी, अब इसकी ये वाली चीज़ें रह गई हैं फिट होने वाली, तो अब मैं इनको छत पे लेके जाता हूँ तो फिर इंशाल्लाह फिट करता हूँ। ये देखें, ये जो नट है ना इनके साथ हमने इसको जो है ना वो फिक्स किया है और माशाल्लाह बिल्कुल सही फिक्स हो गया। तो आप सब दोस्तों ने बताना है जी कि ये आपको केज है वो कैसा लगा है। तो इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।